तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये है हमारा एसी पैनासोनिक का जिसका मॉडल नंबर है CSAU18AKYF। ये अभी हमारा 2023 दिसंबर का मॉडल है, एकदम लेटेस्ट हमारा स्प्लिट एसी है 1.5 10 का, जो कि हमको पैनासोनिक जैसी ब्रांड से मिलता है। इस डब्बे में लिखा हुआ है हैंडल इट विद केयर। और ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पर तो 3 स्टार का एसी है। ये देखिए थोड़ा सा नीचे अगर हम आए तो, और थोड़ा सा नीचे आ गए तो ये देखिए 3 स्टार हमारा एसी है। इसकी कूलिंग कैपेसिटी है 5100। और मतलब मुझको ओवरऑल ये एसी देखने में काफी अच्छा लग रहा था। इसका हम सिर्फ डब्बा भी खोल दे रहे हैं, फिटिंग वाले भैया लोग कल आ जाएंगे तो फिटिंग तो वही करेंगे, लेकिन हम एसी को खोल के देख ले रहे हैं कि एसी का लुक एंड फील कैसा है। बिकॉज मैंने क्रोमा से लिया है इसको, तो वहां पे